हाँ, एक बार फिर से शशि सुमन आपके साथ है। ये चौथा वीडियो जो अभी हम शूट कर रहे हैं, जो आप देखने जा रहे हैं, ये खड़िया बस्ती का है। और इधर ये रोड जो मेन आपका गोड़ी चौक जाते हुए है, इस रोड पे देख सकते हैं आप खड़िया बस्ती जो जाने वाला रास्ता है वो भी पूरा डूब चुका है। ये आपका चौथा वीडियो है। आपको हम हर जगह का वीडियो दिखा रहे हैं। बस स्टैंड दिखा चुके हैं, रेलवे स्टेशन दिखा चुके हैं, महादेव चौक का वीडियो दिखा चुके हैं। ये देखिए गोड़ी चौक का वीडियो है जो कि आपका खड़िया बस्ती को जा रहा है। देखिए लोग सब अपने घर छोड़ के सब बाहर आ चुके हैं। पानी का बहाव जो है बढ़ता जा रहा है, बढ़ता ही जा रहा है। कुछ कह नहीं सकते अभी। अगर कोई भी रास्ता नहीं है जो हम बाजार जा सके और लोगों की तरफ हेल्प कर सके। सो इसलिए आप देखिए वीडियो, मतलब महादेव चौक भी पूरा जाम हो चुका है, खड़िया बस्ती जाम हो चुका है पूरा। उधर से परमान नदी जो है आपका उधर से लगता है, उधर से फेंक मारा है। और इधर का जो नहर है, नहर से भी पानी दोनों चारों साइड से अररिया पूरा बिल्कुल तरीके से घिर चुका है। अररिया बिल्कुल तरीके से घिर चुका है। ये वीडियो हम आपको दिखा रहे हैं। देखिए पूरा, मतलब कोई भी चांस नहीं है कि किसी भी घर में जो पानी नहीं गया हो, ऐसा कोई चांस नहीं है। हर घर में पानी जा चुका है। देख सकते हैं आप, सब अब परेशान हैं। अभी ये जितना भी ज़्यादा होगा इस वीडियो को शेयर करके आगे से आगे फॉरवर्ड करें, ताकि जितने भी ये पीड़ित लोग हैं इनको कुछ मदद मिल सके। जल्दी से जल्दी ये वीडियो आगे फॉरवर्ड करते चले जाएं। देखिए हम जा रहे हैं, आपको गोड़ी चौक जो मेन रोड है उस ओर जा रहे हैं। ये वीडियो हम खड़िया बस्ती से शूट करते हुए आ रहे हैं। देखिए जितने भी क्षतिग्रस्त लोग हैं सब किस तरह से बेघर हो चुके हैं, सब रोड पे आ चुके हैं। देख सकते हैं आप ये सारा वीडियो। देख सकते हैं पूरा परिवार जो है अब रोड पे आ गया है। अब इन लोगों का कोई सहारा नहीं बच रहा है। अभी लोग करें तो क्या करें, इसलिए आप लोग जितना ज़्यादा हो सके इस वीडियो को शेयर करें, आगे से आगे पहुंचाएं, ताकि जो भी हमारे देश के प्रधानमंत्री हैं, मुख्यमंत्री हैं, बिहार के जो भी हैं, वो जल्द से जल्द इन लोगों के लिए कुछ ना कुछ व्यवस्था का इंतजाम करें। देख सकते हैं। आखिर आप ही बताइए, ये लगातार बारिश जो